हेलो गाइस, वेलकम टू शान कुकिंग। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ होममेड कफ रेमेडी। इसके लिए मैंने यहाँ पे 2 टेबल स्पून घी लिया है। घी को अच्छी तरीके से मेल्ट होने के बाद मैं इसमें 4 लौंग ऐड करूँगी और इसे डार्क ब्राउन होने तक फ्राई करूँगी। इस रेमेडी को हमें स्लो फ्लेम पर ही बनाना है। जैसे ही लौंग अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएगा, हम इसमें से लौंग को निकाल देंगे। लौंग को निकालने के बाद हम इसे ठंडा होने तक का वेट करेंगे। ठंडा होने के बाद ये हमारी होममेड कफ रेमेडी बिल्कुल रेडी है। आप इसे बच्चे और बड़ों दोनों को दे सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।